दोस्तों, आज हम कई रोगों को दूर करने वाली चमत्कारिक गोली का निर्माण कर रहे हैं। इसके इस्तेमाल से सर्दी से होने वाले सब रोग जैसे ज़ुकाम, नज़ला या कंपन से चढ़ने वाले जवर या जिनको वर्षों वर्षों से श्वास रोग हो, सांस के रोग हों और जिनको बहुत लंबी चिकित्सा करने पर भी लाभ नहीं होता, 1 या 2 मास ये गोली खाने से पूर्ण आराम आ जाएगा, जड़ से ख़त्म हो जाएगी। दोबारा ये रोग आपके जीवन में कभी नहीं आएगा। या जिनको सर दर्द रहता हो या जिनको बहुत कम उम्र में नज़ले ज़ुकाम के कारण जिनके बाल सफ़ेद हो गए हों, 3-4 मास इसका प्रयोग करने से नज़ला ज़ुकाम स्थायी रूप से ख़त्म हो जाएगा और बाल दोबारा काले हो जाएंगे। और कई लोगों में देखने को मिलता है कि बुखार जैसा अभी इसी मौसम में चल रहा है, कंपन से बुखार चढ़ता है या बारी बारी चढ़ता है या बचपन की कुचेष्टाओं के कारण वीर्य को कई विधियों से अलग अलग तरीके से नष्ट कर लिया हो, वीर्य को अक्षीण कर लिया हो और अपनी बीवी के सामने जाकर लज्जित होना पड़ता हो, शर्मिंदा होना पड़ता हो, जिनको शीघ्र पतन की समस्या हो या जिनका शीशन मुंड बिल्कुल संवेदनशील हो, उन लोगों के लिए इस गोली का निर्माण कर रहा हूं। और बहुत ही ज़बरदस्त फ़कीरी नुस्खा है मेरे दोस्तों। इसमें ये है, हमने लिया है शुद्ध धतूरे के बीज, जिसको कई दिन की मेहनत के बाद इसको शुद्ध किया गया है। और ये आप उसका वज़न बता दूं, ये हमने 300 ग्राम लिया है। और ये रेबंद चीनी है, ये जो आप देख रहे हैं, ये रेबंद चीनी के नाम से इसको जानते हैं। पंसार की दुकान पर आसानी से मुहैया हो जाती है। ये सौंठ है, ये रेबंद चीनी 20 ग्राम ली है, 200 ग्राम ली है, सौंठ 100 ग्राम ली है। इन तीनों को चूर्ण करके, कपड़ छान करके, ये गोंद है, गोंद कीकर, इसका घोल बना करके इन तमाम औषधियों के बारीक चूर्ण को इसमें मिक्स करके और चने के बराबर गोलियां हम बना लेंगे। दोस्तों, ये धतूरे की पिसाई हो रही है। ये कुछ धतूरा हमने भिगो के यहाँ रखा हुआ है। पिसाई इसलिए सिल पर कर रहे हैं ताकि इसकी गुणवत्ता पर कोई आंच ना आए, गुणवत्ता में फ़र्क ना आए। और ये सौंठ को पीस के रखा है, ये रेबन चीनी है और ये गोंद का घोल बना के हमने ऑलरेडी तैयार किया हुआ है। अभी सब औषधियाँ इकट्ठी करके चने के बराबर गोलियाँ बना लेंगे। ये तमाम अज्जा को हमने जो है कूट पीस लिया है। ये गोंद का घोल पड़ा है, गोंद कीकर का पहले तैयार है। ये हमने सौंठ इसके अंदर डाल दी और फिर ये हमारी जो है इसके अंदर रेबंद चीनी है, जिसका मैंने पहले बता दिया है कितनी कितनी मात्रा में लेनी है। और ये हमने जो धतूरा जो सिल पर पीसा था वो सब इसके अंदर ये हम मिक्स कर देंगे। और मेरे दोस्तों, इतनी शानदार गोली है, कई रोगों को दूर करने वाली बहुत ही अनुपम औषधि है, बहुत शानदार है। ख़ास तौर से शीघ्र पतन वालों के लिए, ख़ास तौर से जिनको लंबा बुखार चढ़ता हो, मलेरिया हुआ हो या कंपन से होने वाला जो जवर है या पुराना नज़ला ज़ुकाम हो, श्वास रोग हो, और जिन्होंने बचपन की गलतियों की वजह से यानी कि हस्तमैथुन की वजह से, अत्यधिक सेक्स, अप्राकृतिक सेक्स की वजह से जिसने अपने आप को बिल्कुल नामर्द कर लिया हो, उन लोगों के लिए बहुत शानदार औषधि है। बेहतर बात यह है कि 1 महीने के अंदर पूर्ण रूप से आराम देने वाली गोलियां ये मैं बना रहा हूँ। इसकी जो है मेरे दोस्तों 1 से 2 गोली
दिन में 1 या 2 बार ताज़े पानी के साथ खिलाते रहें। बल्कि यूँ कहूँ कुछ रोगों में तो मैंने देखा है कि जिनको पुराने नज़ले ज़ुकाम हैं या कंपन से चढ़ने वाला बुखार, उनमें तो मैंने खुद तजुर्बा किया है कि 1 महीने से पहले ही पूर्ण रूप से रोगी को आराम आ गया और दोबारा मेरे ख़्याल से जिसको मैंने दी कि दोबारा उनके जीवन में ये चीज़ देखने को भी नहीं मिली है मेरे दोस्तों। तो मेरे दोस्तों, गोलियां अब इसकी हम बनाएंगे। तो तैयार हो गया है हमारा ये दोस्तों, ये गोलियां बनकर तैयार हो गई हैं। इनको हम अनुपम वट्टी के नाम से जानते हैं। इनको हमने अनुपम वट्टी का नाम दिया है और मैंने जैसा बताया है, ये शीघ्र पतन के दुश्मन ये गोली है। ये कैसा भी पुराना नज़ला जुकाम हो, कम उम्र में बच्चों के बाल सफ़ेद हो गए हों, उनकी भी ये दुश्मन गोली है। और मैं एक रोगी को तो कई वर्षों से मेरे दोस्तों सांस की बीमारी थी। आप यकीन करें कि 1 माह ये गोलियां खिलाने से पूर्ण आराम आ गया। इनको खाने का तरीका और भी कई रोगों में ये लाभदायक है और इस कई रोगों की बहरहाल ये अनुपम वट्टी कई रोगों की औषधि है। इसके लिए मैंने शायद बता दिया पहले भी कि धतूरा 30 ग्राम, रेबन चीनी 200 ग्राम, सौंठ 10 ग्राम, कीकर का गोंद 10 ग्राम, इस मात्रा में से घटा बढ़ा लें और बबूल के गोंद यानी कीकर के गोंद का घोल बनाकर इन तीनों औषधियों को उसमें डाल करके चने के बराबर गोली बना लें। 1 से 2 गोली दिन में 1 ही या 2 बार ताज़े पानी के साथ खिलाएं और फ़ायदा उठाएं। मेरे दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करें। ये हम इससे गोलियां बना रहे हैं। और मेरे दोस्तों, मेरी गुजारिश है सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो डालता हूँ और बड़ी मेहनत से डालता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।